हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कई बार देखा जाता है कि कफ यानी कि खांसी कई लोगों की ठीक ही नहीं होती। वो दिन रात खांसते रहते हैं। तो आज हम बात करेंगे एक ऐसी ही कफ रेमेडी के बारे में जो बहुत ही आसान और असरदार है। तो चलिए बात करते हैं। दोस्तों, आपको करना क्या है, काली मिर्च और शहद लेना है। आप सब जानते ही हैं कि शहद एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है और हमारी इम्यूनिटी को मजबूत करता है, जिससे हम रोगों का सामना करने के लिए तैयार रहते हैं। आपको 6 से 8 काली मिर्च को पीस कर चूर्ण बनाना है। इसके साथ 1 चम्मच शहद लेकर दोनों को मिक्स करके 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच दोपहर के लंच से पहले और 1 चम्मच रात को खाना खाने से पहले लेना है। दोस्तों, इस चूर्ण को लेने से आपका कफ एकदम ही खत्म हो जाएगा। ये बहुत ही सिंपल और कारगर नुस्खा है। इसको करते ही आप खुद ही इसका असर देख लेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय वीडियो चैनल, ताकि आपको न्यू अपडेट्स मिलते रहें। तब तक के लिए स्टे हेल्दी। थैंक यू।